सिंगर अनुपमा यादव कहती हैं कि गरम बा सीजन में इंजन काहे के करे लगी जन। तो सिंगर नीलकमल सिंह कहते हैं कि लाइल बानी घोर के भागा जनी छोड़ के जतरा बना ल गोरिया ता आवा होली में चोली रंगवाला गोरिया। ये नया होली सॉन्ग भोजपुरी सिंगर और एक्टर नीलकमल सिंह और भोजपुरी लेडी सिंगर अनुपमा यादव की आवाज में आया है, जो वेब म्यूजिक के यूट्यूब चैनल की ओर से आज ही आया है, जिस पर अब तक 5 घंटे के अंदर 1 लाख से ज्यादा व्यूज है। वहीं 13,000 से ज्यादा लाइक्स है और 1,500 से ज्यादा कमेंट्स है। बाकी नीलकमल सिंह के इस गाने का टाइटल है होली में चोली रंगवाला और इस गाने में नजर आई है भोजपुरी मॉडल सृष्टि उत्तराखंडी। इस गाने को लिखा है राइटर आशुतोष तिवारी ने। इस गाने की म्यूजिक डायरेक्टर है शुभम और इस गाने की वीडियो डायरेक्टर है पवन पाल। बाकी ये गाना वेब म्यूजिक यूट्यूब चैनल की ओर से आज ही आया है। तो ये था भोजपुरी सिंगर नीलकमल सिंह का इस साल का होली सॉन्ग। अब देसी स्टार और भोजपुरी सिंगर समर सिंह का नया होली गाना सुनते हैं। ये नया होली सॉन्ग एक दिन पहले समर सिंह ऑफिशियल यूट्यूब चैनल की ओर से आया है, जिसमें समर सिंह के साथ आवाज दिया है भोजपुरी लेडी सिंगर शिल्पी राज ने। इस गाने में समर सिंह शिल्पी राज से कहते हैं कि अरे होली हरंग डलवाई ल न हो, गलिया पर गुलाल रंगवाई ल न हो। तो गायिका शिल्पी राज समर सिंह से कहती हैं कि डाली डाली रंगवा खुश मिजाज करीना, देवरू होलिया में चोलिया के आगाज करीना। बाकी आपको बता दें कि समर सिंह और शिल्पी राज की इस गाने को भोजपुरी मॉडल आकांक्षा दुबे के ऊपर फिल्माया गया है। वहीं इस गाने में समर सिंह आकांक्षा दुबे के देवर के किरदार में नजर आए हैं और इस गाने में आकांक्षा दुबे समर सिंह की भाभी के रूप में नजर आई हैं। बाकी समर सिंह और शिल्पी राज के इस नए होली सॉन्ग का टाइटल है चोलिया के आगाज। अब बात करते हैं कि समर सिंह और शिल्पी राज के इस नए गाने को लिखा किसने है। तो आपको बता दें कि इस नए होली सॉन्ग को लिखा है साईं प्रकाश ने। इस गाने के म्यूजिक डायरेक्टर है विकास यादव। वहीं इस गाने के डायरेक्टर आशीष सत्यार्थी हैं। कोरियोग्राफर साईं सोनकर हैं। वहीं इस गाने की डीओपी संतोष यादव और नवीन है। बाकी समर सिंह की इस नए होली सॉन्ग को एडिट किया है पप्पू वर्मा ने। अब बात करें नीलकमल सिंह के गाने की, समर सिंह के गाने की, तो दोनों कलाकार का गाना होली का गाना है और दोनों के गाने में चोली शब्द का जिक्र है। इससे साफ जाहिर होता है कि भोजपुरी इंडस्ट्री के किसी भी कलाकार की होली बिना चोली के नहीं होती है। अगर हम फेस्टिवल की बात करें तो ज्यादातर लोगों का फेवरेट फेस्टिवल होली होता है, और हो भी क्यों नहीं, होली में तो सब लोग घर जाते हैं। जो स्कूल के या मोहल्ले के दोस्त जो पीछे छूट गए होते हैं वो भी अपने घर होली में जरूर आते हैं और सबसे हम मुलाकात करते हैं। सारे लोग अच्छे अच्छे खाने खाते हैं, एक दूसरे को रंग लगाकर होली खेलते हैं और खूब डांस भी करते हैं। लेकिन भोजपुरी कलाकार होली अपने अनोखे तरीके से मनाते हैं। तो चलिए आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि भोजपुरी कलाकारों की होली बाकी लोगों की होली से कैसे अलग होती है। लेकिन उससे पहले नमस्कार, मेरा नाम है डॉली पांडे, मेरे साथ है कैमरामैन विशाल और आप देख रहे हैं झमाझम भोजपुरी। होली में लोग खूब डांस करते हैं, लेकिन जिन गानों पर डांस करते हैं क्या आपने कभी उन गानों के बोल पर गौर किया है? नहीं किया है तो करिएगा, क्योंकि भोजपुरी इंडस्ट्री के कुछ गाने ऐसे हैं जिसको सुनते ही आपका और हमारा मन खराब हो जाता है। हम और आप तो यही जानते हैं कि होली मनमुटाव भुलाकर प्रेम करने, टूटे हुए रिश्ते को जोड़ने, पुराने मनभेद को भूलकर लोगों को माफ कर देने का त्योहार है। लेकिन भोजपुरी इंडस्ट्री पर यह बात लागू नहीं होती है। क्यों नहीं होती है? क्योंकि भोजपुरी इंडस्ट्री वालों के लिए तो होली जबरदस्ती का त्योहार है। इनके गानों से तो हमेशा यही लगता है कि इनके गानों में हीरो का काम ही है लड़की की ना को हाँ मानना और उसके साथ जबरदस्ती करना। वहीं अब बात बॉलीवुड के गानों की करें तो आपको बता दें कि होली के मामले में वहां भी कंसेंट यानी लड़की की सहमति का कोई खास ख्याल नहीं रखा जाता है। भोजपुरी एल्बम इंडस्ट्री हो या बॉलीवुड, इनके होली सॉन्ग सुनकर तो लगता है कि जब लोगों ने चोली शब्द का निर्माण किया होगा तब उन्होंने सबसे बड़ी गलती यही की होगी कि इसको होली गानों का राइमिंग शब्द बना दिया होगा। होली के गीत लिखने वाले गीतकारों ने मान लिया कि अपने गानों में एक ना एक बार तो चोली लाना ही पड़ेगा। खासकर बात करें यदि भोजपुरी राइटर्स की, तो वो भी सोचते होंगे कि होली के गानों में थोड़ी जोर जबरदस्ती तो डालनी ही पड़ेगी, वरना दर्शकों और श्रोताओं को मजा नहीं आएगा। भोजपुरी के ऐसे कई होली गाने हैं जो चोली से ही शुरू होकर चोली में घुस जाते हैं। मतलब इनके गानों से तो लगता है कि कोई बाहरी जब ऐसे गाने सुनता होगा तो लगता होगा कि टेक्निकली भोजपुरी इंडस्ट्री के हीरो अपने गानों से अपने यहाँ के मॉडल या लड़कियों का सेक्सुअल हैरेसमेंट करते हैं। कभी कभी तो सच में समझ नहीं आता है कि ऐसे सेक्सुअल हैरेसमेंट कौन करता है। दरअसल महिलाओं की चोली से ऑब्सेशन सिर्फ भोजपुरी इंडस्ट्री वालों को ही नहीं है, बल्कि ब्रा से ऑब्सेस तो बॉलीवुड वाले भी उतने ही हैं। इसलिए इनके हर गानों में चोली शब्द का जिक्र जरूर मिलता है। बाकी आप इस पर क्या राय रखते हैं हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। फिलहाल इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं और मिलते हैं ऐसे ही किसी नए वीडियो के साथ। तब तक मुझे इजाजत दीजिए। धन्यवाद।